हाय गाइस, हम आ चुके हैं जॉर्ज एवरेस्ट की बिल्कुल चोटी पर। आइए आपको दिखाते हैं यहाँ का व्यू, बिल्कुल टॉप पर है। ऊपर टापू खत्म और बहुत मज़ा आ रहा है, बड़ा इंजॉय हो रहा है यहाँ पर। देखिए नीचे उधर साइड का व्यू देखिए, अमेजिंग। बिल्कुल चोटी पे एकदम, बहुत रिक्स लेके चले हम। रुक जाना तो वहीं पे रहना। इसका होगी बात।